हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है फॉर द पोस्ट ऑफ 907। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शॉर्ट हैंड इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग टेस्ट शेड्यूल फॉर द पोस्ट ऑफ स्टेनोटाइपिस्ट, पोस्ट कोड इसका 907, टाइमिंग 9:30 AM। तो यहाँ पे आप अपने एप्लीकेशन ID, रोल नंबर एंड कैंडिडेट नेम, फादर हस्बैंड नेम एंड शॉर्ट हैंड टाइपिंग टेस्ट, ये है 13/5/2022 को। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये पहला पेज है, कोई PDF डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। सेकंड है जी आपका, ये सेकंड पेज है 62 32 टू लेकर 62। तो 62 कैंडिडेट ये है, बस 62 कैंडिडेट का होएगा 13/5/2022 को। तो आपने अपना नाम देख ले, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ। ये लीजिए, इसको पॉज करके या तो देख लो अपना नाम या फिर मतलब इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड ऑल्सो प्रेस द ऑल नोटिफिकेशन बटन। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड